R15 में आती है सबसे बड़ी प्रॉब्लम। कुछ टाइम के बाद ना इसका टेंशनर एकदम से ख़राब हो जाता है और इंजन से साउंड आने लगता है। ये देखो, आपको मैं दिखाता हूँ टेंशनर क्या चीज़ होती है। जिसको नहीं पता एक बार इस वीडियो को देख लो। ये जो गोल गोल सा दिख रहा है ना, ये टेंशनर होता है, जिसकी वजह से गाड़ी में साउंड आने लगता है। अगर इसमें स्प्रिंग्स लगी होती हैं वो टूट जाती हैं कभी कभी, या वो ठीक से काम नहीं करती, तो ये लॉक हो जाता है। तो ये मैं लेके आया हूँ यामा के शोरूम से। बिल्कुल जेन्युइन स्पेयर पार्ट है ये इस तरह का कुछ दिखता है। लगने के बाद में ये जो पिन लगी हुई है इसको हम बाहर निकाल देंगे और ये इसमें सेट हो जाएगा। तो गाइस दिखाते हैं आपको लगने के बाद में। तो भैया अभी इसे लगा रहे हैं और ये लगने के बाद में ना इसका जो इंजन से साउंड आ रहा था ना, वो साउंड आना बिल्कुल बंद हो जाएगा। पहले मुझे लगा कि वो टैपिट का साउंड आ रहा है, पर टैपिट ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस ये टेंशनर में ही प्रॉब्लम आती है। और ये इंस्टॉल हो चुका है, ये देखो, ये इस तरह से इसमें लग जाता है भाई। इसकी वजह से गाड़ी बहुत ज़्यादा साउंड करने लगती है।